पटना जू के अंदर पहुंच चुके हैं। यहाँ सामने देख सकते हैं ब्लैक पैंथर यहाँ पास बैठे हुए हैं और चिंपैंजी भी है। अभी और भी बहुत सारे जानवर को देखने वाले हैं। तो यहाँ देख सकते हैं अभी जा रहे हैं और आगे तो अभी इस रास्ते से जा रहे हैं। और यहाँ देख सकते हैं स्कूल के स्टूडेंट सब अभी यहाँ देखने के लिए आए हैं। और यहाँ पास देख सकते हैं सांपों का यहाँ है एनाकोंडा सब यहाँ पास बैठ है। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।